एबीपी टैग में आपका फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने मोबाइल में जो कि आप अपने साउंड का आवाज़ है वो मोबाइल में नहीं आता तो किस तरह से अपने साउंड को ऐसे सेटिंग से जो भी अपना साउंड है उसमें आवाज़ नहीं आ रहा तो किस तरह से सेटिंग ऑन कर सकते हो। तो दोस्तों क्या करना है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साइड में बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिला करेगी। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको कुछ इसी तरह से अपनी सेटिंग को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों उसी तरह से यहाँ से इसको नीचे की तरह स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि साउंड वाइपर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली क्या करना है, इस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये ऐप रहेगी वो कुछ इसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी ये साउंड ऑप्शन रहेगा वो कुछ इसी तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद दोस्तों इधर से आपको कुछ इसी तरह से सिस्टम देखने को मिल जाएगा। तो ये साइलेंट का ऑप्शन कुछ इसी तरह से ऑप्शन सिस्टम देखने को मिल जाएगा। तो यह इससे क्या करना है, आपको यहाँ से इसे पहले ऑन रख देना है। ऑन रखने के बाद दोस्तों यहाँ से देख सकते हो जो कि इसे ऑन हमें ये साइलेंट का ऑप्शन ऑन है तो इसे ऑफ कर लेना है, क्योंकि ज़्यादातर मोबाइलों में ऑन रहता है। तो इसे ऑफ कर दोगे। ऑफ करने के बाद दोस्तों इसे क्या करना है, यहाँ पर आपकी रिंगटोन की आवाज़ है वो कुछ इसी तरह से फुल कर लेनी है। फुल करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको सभी आवाज़ है जो भी अपने वॉल्यूम वगैरह आपको जो भी अलार्म का है तो इनको भी फुल कर लेना है। फुल करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपने तीनों सिस्टम है उसको फुल कर देंगे। फुल करने के बाद दोस्तों देख सकते हो कुछ इसी तरह से यहाँ से नीचे आपको सेटिंग का डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम बटन सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से आप मीडिया वाले हमारे वॉल्यूम है यहाँ से रिंगटोन वाला ऑप्शन पे आप सेट करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। जो कि यहाँ से मीडिया में हम कौन सा भी वॉल्यूम रहेगा तो यहाँ से मीडिया सिस्टम वॉल्यूम रखा हुआ है और यहाँ से आप अपने रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि अपने रिंगटोन रहेगी उसमें आपका आवाज़ रहेगा वो। और इस वाला ऑप्शन को आपको ऑन नहीं करना। ऑन करोगे तो अपना जो भी आवाज़ रहेगा वो ऑटोमेटिकली आप देख सकते हो कुछ इसी तरह से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसी तरह से मैं इसे बंद कर लेता हूँ। बंद करने के बाद दोस्तों ये हमारा जो भी आवाज़ का सिस्टम है वो फुल देखने को मिल जाएगा और इसे हम ऑन करके रखेंगे तो कुछ इसी तरह से हमारा जो भी आवाज़ रहेगा वो बिल्कुल बंद हो जाएगा। जो कि हमारी रिंगटोन का आवाज़ रहेगा, रिंग का आवाज़ वो आपको सुनाई नहीं देगा। उसी तरह से इसे हम बंद करके रखेंगे। बंद करने के बाद दोस्तों ये इसका आवाज़ रहेगा वो फुल रहेगा और यहाँ से अपने जो भी ऑप्शन है वो कुछ इसी तरह से यहाँ से अपने जो भी रिंगटोन वाले वॉल्यूम में जाएंगे और यहाँ से हमारा जो भी रिंगटोन में कहीं ऐड करना चाहते हो तो आप रिंगटोन में कर सकते हो। यहाँ से मैं हमारे जो भी मीडिया वॉल्यूम में सेटिंग है तो मैं उसमें ही रहने देता हूँ। और उसी तरह से यहाँ से आपने जो भी इधर रिंगटोन है यहाँ पर नीचे आपको सिम 1 वगैरह आपको रिंगटोन देखने को मिल जाएगी। तो इधर से आप अपने जो भी रिंगटोन आपको अच्छी लगे उसके हिसाब से यहाँ से आप अपनी रिंगटोन वगैरह ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो उसी तरह से यहाँ से हमारे जो भी रिंगटोन वगैरह आप जो भी आपको फुल आवाज़ लगे उसके हिसाब से यहाँ से सेट कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इसी तरह से यहाँ से आप अपने मोबाइल में अपने जो भी आवाज़ ऑफ है या फिर अपना स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा तो कुछ इसी तरह से सेटिंग से अपना आवाज़ है वो यहाँ से फुल कर सकते हो। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना।